ये खांसी के लिए इस अनार की जो कोमल कलियां सूख जाती हैं, उन कलियों को, सूखी हुई को या ताज़ी कली को, थोड़े से सूखे पत्ते या इसमें से कोई भी आप ले करके 2-3 पत्ती तुलसी के और थोड़े से 1-2 दाने काली मिर्च डाल करके यदि आप चाय की तरह से पीते हैं तो आप देखेंगे आपकी खांसी चाहे वो कितनी भी भयानक हो, कितनी भी पुरानी हो, अनार के पत्ते या अनार की फूल की कलियाँ, तुलसी के पत्र और काली मिर्च, ये आपके खांसी के लिए है रामबाण। यह बहुत अच्छी औषधि है। इन अनार की कली को आप तोड़ करके या झड़ी हुई कली, फल के बाद जो कलियां झड़ जाती हैं ज़मीन पर, उन कली को इकट्ठा करके सुखा के रखें। फिर आप उन 2-3 कलियों को सिर्फ डाल करके 1-2 कप पानी में उबालें। फिर आप देखेंगे कि सुंदर सी चाय आपके लिए है तैयार। अनार की चाय वह आप सबको पिला सकते हैं। बहुत स्वादिष्ट होती है, बहुत गुणकारी है, पेट के लिए लाभकारी है, आपकी सर्दी जुकाम कफ और खांसी को ख़त्म करने वाली है। तो उस चाय का पान भी आप कर सकते हैं। बहुत ही वह गुणकारी है।